अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नियाज़ हुसैन शाह, कंस्ट्रक्शन मैनेजर फैसल हाइट्स। इस वक्त मैं मौजूद हूं फैसल टाउन के हाई राइज प्रोजेक्ट फैसल हाइट्स पर। इसके अंदर 4 रेजिडेंशल टावर हैं जो कि बेसमेंट प्लस 19 फ्लोर पर मुश्तमिल है, और हमने 3 महीने के अंदर जो इसकी प्रोग्रेस की है वो आप लोगों के सामने है। इस वक्त हमने राफ्ट, रिटेनिंग वाल और बेसमेंट 1, 2, 3 की जो स्लैब्स हैं वो हमने कंप्लीट कर ली हैं, और अब हम ग्राउंड फ्लोर की स्लैब की तरफ जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन का जो काम होता है वो मुश्किल होता है एक्सीवेशन के अंदर। जब हम ज़मीन के अंदर मौजूद होते हैं तो उस वक्त इस पे टाइम ज़्यादा लगता है, वो हमने 3 महीने के अंदर विन कर लिया है। दिन और रात में यहाँ पर काम होता है। लाइव कैमरे भी फैसल हाइट्स पर चल रहे हैं जो कि आप नेट पर चेक कर सकते हैं। उसके अलावा आप हमारी फैसल हाइट्स की जो साइट है इसको दिन रात में विज़िट भी कर सकते हैं, और जहाँ पर तामीराती काम जो